खांसी भगाओ। इस पेंडेमिक पीरियड में खांसी जुकाम होना खतरनाक है। इस पेंडेमिक पीरियड में खांसी जुकाम होना खतरनाक है, इसलिए बायोकेमिक दवाइयों का इस्तेमाल कीजिए। इस दवाई का साइड इफ़ेक्ट 0। यह थोड़ा स्लो है मगर बीमारी जड़ से भगाती है। नंबर 1 फेरम फॉस्फोरिकम 12x। नंबर 2 कालियम म्यूरेटिकम 12x। नंबर 3 मैग्नीशियम फॉस्फोरिकम 12x। नंबर 4 नेट्रम म्यूरेटिकम 12x। नंबर 5 नेट्रम सल्फ्यूरिकम 12x। इन 5 दवाइयों को मिक्स कर दीजिए। दिन में 3 बार एक एक गोली लीजिए। तकलीफ़ ज़्यादा है तो ज़्यादा बार गोली ले सकते हो। यह दवा होम्योपैथिक मेडिकल शॉप में मिलेगी।